बहुत ही तूफ़ानी बारिश आ चुकी है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स। उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी यही दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खुश व खुरम रखे। अभी सुबह में उठा हूं तो बहुत ही प्यारा मौसम हो चुका था। सावन की पहली बारिश आने वाली है। ये आप मेरे पीछे पहाड़ों पे देख रहे हैं, ये सुबह का टाइम है अभी। तो सावन की पहली बारिश तकरीबन शुरू ही हो चुकी है। ये पहाड़ों पे आप देख रहे हैं। अभी मैं दिखाता हूँ आपको। 2-3 दिन पहले बहुत ज़्यादा गर्मी थी, बल्कि एक हफ़्ते से बहुत ज़्यादा गर्मी थी शहरों में भी, और हमारे इधर गांव में भी काफ़ी गर्मी थी। तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि ये बारिश अभी आने वाली है। हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी है। वो पीछे मैं आपको पहाड़ दिखाता हूँ कि बारिश जो है वो ज़ोरों से जारी है। आपको भी मैं दिखाता हूँ। हवा बड़ी तेज़ चल रही है। अल्लाह पाक का बड़ा करम है। बहुत ही अच्छी बारिश अब आ चुकी है। बहुत ही तूफ़ानी बारिश आ चुकी है। बारिश इतनी ज़्यादा तेज़ है कि अब ये जो पहाड़ हैं ये नज़र ही नहीं आ रहे। बारिश के साथ साथ तेज़ आंधी भी आ चुकी है। पहाड़ों पे आप बारिश देख रहे हैं, पहाड़ बिल्कुल ही नज़र ही नहीं आ रहे। ये सावन की पहली बारिश है और साथ साथ आंधी भी। हवा थोड़ी सी कम हुई है। बहुत ही अच्छा मौसम हो चुका है। अल्लाह करे कि ये बारिश खैर खैरियत से बरस जाए, किसी का नुकसान ना हो। तेज़ आंधियों में अक्सर दरख्त उखड़ जाते हैं हमारे गांव में। प्यारे व्यूअर्स, मेरे घर में 2 परिंदों ने एक छोटा सा घर बनाया है। बहुत ही प्यारा। मुझे बहुत ज़्यादा डर था इसका कि ये बारिश में और तेज़ हवा में ख़राब ना हो जाए, लेकिन उन्होंने ऐसी जगह पे घर बनाया है कि जहाँ बारिश का पानी नहीं लगता। और बहुत ही प्यारा घर है ये, आप देख सकते हैं।
बहुत ज़बरदस्त इन्होंने ये घर बनाया। मुझे इसका बहुत ज़्यादा डर था, अल्लाह का शुक्र है कि ये ख़राब नहीं हुआ बारिश से और हवा से। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो उसको प्लीज़ लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक नए और ताज़ा फ्रेश व्लॉग में, तब तक के लिए नईम सरदार को दीजिए इजाज़त। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।